अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये हम आज आपको अपने इलाके की मशहूर सौगात से रोशनास कराते हैं। ये सराइकी इलाके में इसे ददड़ी कहा जाता है। ये हमारे दोस्त हैं मलिक प्यारा साहब, ये ददड़ी को तैयार करते हुए और आप दोस्तों तक पहुंचाते हुए इसकी रेसिपी। तो ये बेसिकली इसे इस तरह किया जाता है कि आप ताज़े चने उखाड़ के लाते हैं फील्ड से, उसके बाद इसे आप आग पर डायरेक्टली भून लेते हैं और जब ख़त्म हो जाते हैं ये अंगारे वगैरह, तो भुने हुए छोलों को दायरा लगाकर दोस्तों के साथ खाया जाता है और मज़ा किया जाता है और बड़े एक देसी कल्चर को, देसी माहौल को एंजॉय किया जाता है। हाँ, ये मेंबर साहब हैं, ये भी आपको बताएंगे कि ये रिवायत कैसे पड़ी और कब से लोगों ने किया शुरू इसको। तो जी मेंबर बताइए दोस्तों को। जी मेंबर जी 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 बताइए कि ये ददड़ी का रिवाज कब से शुरू हुआ? ये तकरीबन आज तो 10 साल पहले दा है। 10 साल से ज़्यादा है यार। पहले अच्छा असल में बाप इलत पूरी करने हैं। अच्छा, तो दोस्तों ये देखिए ददड़ी बिल्कुल तैयार और हम इसे टेस्ट करेंगे। बहुत गरम गरम, मज़ेदार। बहुत ज़बरदस्त। हाथ में आग की गर्मी और ताज़ा चनों का टेस्ट। मेरी किस्मत में था नहीं, भाग गया, लेकिन छोड़ूंगा इसे मैं फिर भी नहीं। हाँ दोस्तों ये एक देसी माहौल में भुने हुए चने आपको कैसे लगे? अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। ओके, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।